हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। यहाँ पे देखिए हम मिट्टू के साथ खेल रहे हैं और ये दे दिए हम उसको कुरकुरे खाने के लिए। उसको कुरकुरे खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। और यहाँ पे देखिए मम्मी कर रही है रात के खाने की तैयारी, जिसमें मम्मी बना रही है सांबर और आलू आलू का पराठा। तो ये देखिए सांबर तैयार है, यहाँ पे मम्मी आलू की स्टफिंग भी कर रही है तैयार। आप बताइए, अगर आपने कभी आलू का पराठा और सांबर की कॉम्बिनेशन ट्राई किया तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में आप सब मुझे बताइएगा। यहाँ पे देखिए मम्मी के जाने के बाद यहाँ पे हम किचन में बर्तन सरिया रहे हैं, क्योंकि किचन साथ साथ समटा जाता है तो काम ज़्यादा करना नहीं पड़ता है। नहीं तो अगर आलस कर लो तो फिर तो काम करने में सुबह से शाम हो जाए। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।